ब्रह्मदेव ने की है और उनसे बड़ा संहारक कोई नहीं हो सकता है। इसलिए ब्रह्मदेव के शस्त्रों से अधिक संहारक कुछ भी नहीं है। और वो 3 शस्त्र हैं, ब्रह्मास्त्र, ब्रह्मशीरस्त्र और ब्रह्मांडास्त्र। कर्ण, उनकी दीक्षा से पहले तुम्हें मुझे वचन देना होगा। इनका प्रयोग तुम उत्तरदायित्व के साथ करोगे, संसार के हित के लिए करोगे, और तभी करोगे जब तुम्हारे समक्ष और कोई मार्ग ना बचा हो। सूर्य देव को साक्षी मानकर ये राधे आपको